हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं मोहन राव अपने प्यारे से चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम कंपटीशन की क्लास आज हम परसेंटेज की क्लास करेंगे। जैसे कोई डाटा अगर हम मान लेते हैं कि ये 100 डाटा है, 100 यूनिट डाटा है। अगर इसको हम 5 इक्वल पार्ट में करेंगे, 1 2 3 4 5, ठीक ना, तो एवरी पार्ट कितना हो जाएगा 20 20 20 20। अगर ये पार्ट की बात करेंगे तो हम कितने में बात करेंगे, 100 में 20। तो किसी डाटा को अगर हम 100 के रिस्पेक्ट में लेते हैं तो उसी को बोला जाता है परसेंटेज। इसको हम फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं कि 1 2 3 4 5। तो एक हिस्सा कितने में है, 5 में एक हिस्सा। तो प्यारे बच्चों, कभी परसेंटेज से फ्रैक्शन पे और फ्रैक्शन से परसेंटेज पे आना हो तो अब इजीली बहुत तेज़ी से जाने चाहिए। मतलब आप परसेंटेज का मतलब समझिए कि किसी भी डाटा को अगर हम 100 के रिस्पेक्ट में उसकी वैल्यू देखें, किसी भी डाटा की 100 के रिस्पेक्ट में अगर क्या वैल्यू है उसी को हम परसेंटेज कहते हैं। जैसे आइए हम कुछ परसेंटेज को लिख लेते हैं और इसको याद करते हैं। ठीक, जैसे में एक को ना 100% मानेंगे, पूर्ण संख्या मतलब पूरा। एक को 100% मानिए पूर्ण, और इसका 1/2 को 50% आधा, 1/3 को 33 है 1/3%, 1/4 को 25%, 1/5 को 20%, 1/6 को 16 सही 2/3%, 1/7 को 14 सही 2/7%, 1/8 को 12.5%, 1/9 को 11 सही 1/9%, 1/10 को 10%। और देखते हैं 1/11 को 9 सही 1/11%, 1/12 को 8 सही 1/3%, 1/13 को 1/14 को 7 सही 1/7%, 1/15 को 6 सही 2/3%, 1/16 को 6 सही 1/4%, 1/17 को 5 सही 15/17, 15/17, 1/18 को 5 सही 5/9%, 9%, 1/19 को 5 सही 5/19%, 1/20 को 1/20 को लिखेंगे 5%, 1/25 को 4%, 1/30 को 3 सही 1/3%, 1/40 को 2.5%, 1/50 को 2%, और एक डाटा 66 सही 2/3%, या फिर ऐसे लिख लो 2/3 को हम लिखते हैं 66 सही 2/3%। ये मेरे बच्चों, आप इसको याद कर लीजिए, और ये न्यूमेरिकल के साथ साथ मतलब जब हम क्वेश्चंस करेंगे तब हमको ये धीरे धीरे याद होते रहेंगे। ठीक, जब हम इस पर क्वेश्चंस करेंगे तो ये क्या होगा, याद होता रहेगा। ठीक, जैसे यही नहीं, जैसे हर बार हमको एग्जाम में यही मिले ज़रूरी तो नहीं।
जैसे हमको ये ऐसे मिल सकता है 4/5। तो आपको ये सोचना है कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है 5 है, तो आप 1/5 पे चले जाइए। 1/5 मतलब 20%। अब आप देख सकते हैं कि इसका ये 4 गुना है, तो 4 गुना इधर तो 4 गुना इधर, ठीक, ऐसे निकाल सकते हैं। सपोज करो आपको 3/5 दे रखा है, तो आपको ये डायरेक्ट नहीं पता है लेकिन 1/5 पता है, तो 1/5 में आप 3 का मल्टीप्लाई कर सकते हो तो इधर भी निकल जाएगा, ठीक है। और देखते हैं, सपोज करो 3/6, सॉरी 5/6 पूछा है, 5/6। तो आप डिनोमिनेटर को देखते हुए देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 6 है, तो आप इससे पहले क्या करिए 1/6 पे चलिए। 1/6 को आपको याद हो चुका है, 16 से 2/3%, तो इसका कितना टाइम है 5 टाइम, तो इसमें भी 5 टाइम्स मल्टीप्लाई कर दो, तो 16×5 80, 5 दूना 10, 83 सही 1/3%। तो इस तरह से आप कैलकुलेट करेंगे। सपोज करिए जैसे 5/8, तो आप क्या करेंगे 1/8 निकालेंगे। 1/8 होता है 12.5, ठीक, तो इसका 5 गुना 12×5 60, 12×5 60 मतलब 62 सही 1/2%। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको समझ में आया होगा कि ये बेसिक फ्रैक्शन है, और इनसे ही अगर आपसे कुछ अलग से पूछा जाए तो आप इससे निकाल सकते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, अगर ऊपर फ्रैक्शन, अगर ऊपर का न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो मल्टीप्लाई करने में कोई हर्ज नहीं है, आप कर सकते हैं। बट अगर डिनोमिनेटर छोटा हो जाए और न्यूमरेटर बड़ा हो जाए और काफ़ी ज़्यादा गैप हो जाए तो आपको मल्टीप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, जैसे 1/3%, ठीक है। तो यहीं से हम क्या करेंगे, ये बेसिक फ्रैक्शन है और परसेंटेज है, इसी से हम बाकी परसेंटेज फ्रैक्शन को कैलकुलेट कर सकते हैं बहुत इजीली, ठीक। और देखते हैं, जैसे हमको पूछ लिया 3/4, तो ऐसे में आप 1/4 जानते हैं क्या होता है 25%, इसका 3 गुना है, तो ये भी क्या होगा 3 गुना, ठीक। जैसे आपसे पूछ लिया 4/11 कितना परसेंटेज हुआ, तो 1/11 आप जाइए तो 9:1/11% होता है, इसका कितना गुना 4 गुना करिए, तो 4 गुना इसका करेंगे तो 9×4 = 36, प्यारे बच्चे, जैसे आपसे पूछ लिया 2/3 फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, तो आप 1/3 जानते हैं। 1/3 क्या होता है 33 सही 1/3%। इसमें क्या होगा 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करो, 2 टाइम्स इसका 2 टाइम्स कर दीजिए तो 662/3%, ठीक। आई होप आपको ये सब बातें समझ में आई होगी। हम ये सब इसलिए कर रहे हैं ताकि आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस आते हैं मैथ्स के, उसमें आप जल्दी करें, मतलब कोई भी प्रॉब्लम्स को जल्दी सॉल्व आउट कर सकें। तो फ्रैक्शन पे थोड़ा सा डाटा इजीली आया, आसान सेट बैठ जाता है, किसी किसी में बहुत अच्छे से बैठ जाता है, किसी किसी में नहीं बैठता तो दूसरा अप्रोच सीखेंगे, ठीक है। क्या बच्चों, जैसे यहाँ से ना 2 फ्रैक्शन और याद, मतलब 2 परसेंटेज, इसको थोड़ा सा गौर से देखिए, ये 5% और 4%। जैसे सपोज करो आपको 28% पूछ लिया कि इसका
फ्रैक्शन क्या होगा, 28% का फ्रैक्शन। ठीक है, तो आप देखिए कि 5 के टेबल में आता है कि 4 के टेबल में, तो ये 4 के टेबल में आ रहा है और 7 टाइम मल्टीप्लाई करने से, तो 7 टाइम मल्टीप्लाई बोथ साइड कर देंगे तो ये क्या होगा 7/25। सपोज करो आपको यहाँ से 40 निकालना है, 40%, तो आप 5 में 8 का मल्टीप्लाई कर दोगे तो 8/20, इसको कट आउट करेंगे तो क्या हो जाएगा 4, 10 घटे 10, फिर काटेंगे तो 2/5। कहीं से भी जा सकते हैं, जैसे आपको 32% पूछिए, 32% 4 के टेबल में आता है तो कितनी टाइम्स 8 टाइम्स 8/25। ठीक है, जैसे 35% पूछ लिया तो 35% अब 4 के टेबल में नहीं है, 5 के टेबल में है, तो कितनी टाइम 7 टाइम्स, तो इसमें 7 का मल्टीप्लाई करोगे तो 7/20। मेरे प्यारे बच्चों, परसेंटेज से फ्रैक्शन पे और फ्रैक्शन से परसेंटेज पे आपको इसी तरह से करना है। ठीक है, कुछ हम थोड़ा सा और देख, जैसे आपको दे दिया जाए 48/7, तो प्यारे बच्चों आप फिर भी वही काम कर सकते हैं, जैसे कि आप 1/7 निकालिए, 1/7 से आप 1/7 में 48 का मल्टीप्लाई बोथ साइड कर लो तो भी आपका आ जाएगा, बट 48 का मल्टीप्लाई ही थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, तो एग्ज़ाम में आपको जल्दी करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आप इसको देखिएगा, इस 7 के टेबल में कहीं न कहीं तो जरूर आता होगा 48, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं 6 सते 42 प्लस 6 सही 6 सते 42 प्लस 6/7, ऐसा कर सकते हैं, या फिर इसको ऐसे कर सकते हैं 7 सते 49 माइनस 1/7। तो आप इसको दोनों में तोड़ सकते हैं, एक प्लस में भी तोड़ सकते हैं और माइनस में भी तोड़ सकते हैं, मतलब मिक्स फ्रैक्शन में तोड़ सकते हैं। तो कभी आपको देखना होगा कि कभी आप क्या होंगे, देखेंगे कि प्लस वाला आसान होगा या फिर कभी माइनस वाला आसान होगा, तो आप वहाँ पे खुद से डिसाइड करिएगा कि हमको प्लस से करना है कि माइनस। डाटा देखते ही आपको समझ में आ जाएगा, डाटा को देखते ही आपको समझ में आएगा कि प्लस पे करना है कि माइनस पे। तो हमको यहाँ पे दिख रहा है माइनस वाला आसान दिख रहा है। देखिए यहाँ पे हम 1 को लिखे हैं 600, अरे सॉरी 1 को लिखे हैं 100%, तो 7 को लिखेंगे 700%, और 1/7 आप जानते हैं 14 सही 2/7%। अब मेरे प्यारे बच्चों घटाना होता है, फ्रैक्शन को घटाते कैसे हैं, तो देखिए ये पे 14 कंप्लीट करके 15 की ओर मतलब ट्रेंड कर रहा है, तो ये क्या करो इसको 15 ही मान लो, तो 700 में से 15 घटाओगे तो 685, ठीक, और यहाँ 7 लिखो और इसमें से ये ऊपर वाला माइनस करके 5 लिखो, ठीक, या फिर ऊपर से देख लो, इसको हम लिख सकते हैं क्या 600% प्लस, इसको क्या लिख सकते हैं, अब 1/7 जानते हैं और उसमें क्या करना होगा 6 टाइम मल्टीप्लाई करना होगा, पचासी सही 5/7 आ जाएगा, ठीक। अब इसको ऐड करेंगे प्यारे बच्चों, ओ सॉरी ये दिखाई नहीं दे रहा होगा, हम इसको यहाँ करते हैं 48 को हम ऐसे भी लिख सकते हैं 6, तो 6 को हम लिखेंगे 600% प्लस 1/7 में 6 टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो 85 सही 5/7%। अब इनको मिला के लिख देना सटा के 685, तो आप देख रहे होंगे कि 685 सही 5/7 दोनों से आ रहा है, माइनस से भी और प्लस से भी, तो यहाँ लेकिन माइनस वाला बेहद आसान है, तो ये आप खुद से डिसाइड करेंगे हमको प्लस वाला करना है कि माइनस वाला, ठीक। एक और देखते हैं,
जैसे प्यारे बच्चों 5 दे रखा है, यहाँ पे 8 दे रखा है। ठीक, तो ऐसी सिचुएशन में देखिए आप इसको तोड़ेंगे तो क्या टूटेगा। जैसे में आप 5 से 35 कर सकते हैं, 7 + 3/5 ऐसा कर सकते हैं, 35 3 38। या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर इसको ऐसे कर सकते हैं कि नहीं, 8 - 2/, तो 8 × 5 = 40 और -2 = 29। तो आप ये खुद से डिसाइड करेंगे कि प्लस वाला भी आसान होगा कि माइनस वाला। तो प्लस वाला देखिए 7 को 700 लिखेंगे परसेंटेज में, और इसको आप अच्छी तरह जानते हैं कि 1/5 20% और 3 टाइम्स है तो 60%, तो आपको मिल जाएगा 760%। यहाँ में देखो ये सीधे सीधे 8 है तो 800%, और ये क्या दिख रहा है 40%, तो 760%। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अभी हम परसेंटेज फ्रैक्शन था उसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर रहे थे। अगर हमको परसेंटेज दिया है तो हम फ्रैक्शन पे जल्दी से कैसे आए। देखिए जैसे यहाँ पे दे रखा है 120%, इसको हमको फ्रैक्शन करना है। तो आप इसको क्या करिएगा 100% + 20% तोड़ सकते हैं। 100 को हम लिख सकते हैं 1 और 20 को लिख सकते हैं 1/5। तो सॉल्व करेंगे तो ये होगा 6/5। ठीक है, 6 सही 1/6 मतलब 616 सही 2/3%। इसको हमको फ्रैक्शन में जाना है तो हम 600 को अलग प्लस 16 सही 2/3% को अलग लिख सकते हैं। 600 को हम 6 लिखेंगे और इसको 1/6, तो सॉल्व करेंगे तो 37/6। एक और देखते हैं। देखिए ये परसेंटेज है, इसको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में। तो फ्रैक्शन में करने के इसको 600 लिख सकते हो, 600% प्लस 66 सही 2/3%। तो 600 को हम 6 लिख सकते हैं और 66 सही 2/3 को केवल 2/3 लिख सकते हैं। ये हो जाएगा 20/3 फ्रैक्शन में। आगे बच्चों कुछ और देखते हैं, जैसे 4/9। ठीक है, ये परसेंटेज में दे रखा होगा तो आपको इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना 400% प्लस 44%। ठीक, प्यारे बच्चों ये तो साफ साफ दिख रहा है कि 4 होगा, और यहाँ पे आप जानते हैं कि 1/9 होता है 11, 1/9 होता है 11 सही 1/9%। अगर इसमें 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करने तो 4/9 और ये 4 4 तो हम इसकी जगह पे ये रख सकते हैं। तो इसकी जगह पे हमने 4/9, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा 14/9। ठीक, और भी बहुत तरह की परसेंटेज है, जैसे अगर ऐसा कुछ दिया है तो आप इसको तोड़ दीजिए। 400 प्लस 66 सही 2/3%। इसको हम 4 लिखेंगे, इसको 2/3 लिखेंगे, तो इसको हम 14/3। तो मेरी समझ से आपको समझ में आया होगा कि हम एग्ज़ाम में परसेंटेज से फ्रैक्शन पर और फ्रैक्शन से परसेंटेज पर जाना है तो कैसे जाएंगे।
ये सिर्फ इसलिए ये सब बताया जा रहा है, इसका कोई 48/7। तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं दो तरीके से, जैसे इसको हम 6 और 6/7, 7 - 1/7। तो प्यारे बच्चों देखेंगे कभी प्लस वाला आसान होगा, कभी माइनस वाला आसान होगा। इन केस ऑफ ही माइनस वाला आसान है। इसको हम लिख सकते हैं 700%, और इसके लिख सकते हैं 14 सही 2/7%। तो घटाना बेहद आसान है। इसको 700 में से हम 15 घटा देंगे, क्योंकि ये 14 पार करके 15 की तरफ बढ़ रही है, तो हम इसको 15 मान के सॉल्व करते हैं। तो 6/85, ठीक। और ये 7 को एज इट इज लिख लेंगे, और 7 में से 2 मतलब 7 में से 2 घटा देंगे तो ये 5, ठीक। यहाँ से भी वही जाएगा, जैसे 600% प्लस, और 1/7 को हम 1/7 को हम 14 से ही 2/7% समझते हैं। तो इसमें 6 का मल्टीप्लाई करना है। पचासी से जितना होगा, तो 85 5/7%। ऐसे में इसको जोड़ेंगे 685। तो प्यारे बच्चों इस तरह से आप प्रैक्टिस करेंगे, कभी प्लस वाला आसान होगा, कभी माइनस वाला। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। सॉरी, ये 49/5, इसको आप 1/5 करके 49 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो बेवकूफ़ी होगी, ये करने में थोड़ी समस्या होगी। आप इसको 10 - 1/5 कर सकते हैं। बेहद आसान है, ये आपके दिमाग में खुद सोचना पड़ेगा। तो 10 को आप 100%, ठीक है ना, क्या कर सकते हैं, -20%। तो ये कितना हो जाएगा, 10 को आप 1000%, ठीक, और -20, तो 1000 में से 20 जाएगा तो 980%, ठीक। ऐसे इजीली आप करेंगे। कभी प्लस वाला आसान होगा, कभी माइनस वाला। जैसे 48/8, 6 कर लो, 6 नहीं, 6 तो डिवाइड हो रहा है, डिवाइड नहीं होना चाहिए, कोई और नंबर लेते हैं। जैसे 36/5, तो इसको हम देखेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, इसको एक तो हम इसको 8 - 4/5 कर सकते हैं, या फिर 7 + 1/5 कर सकते हैं। तो यहाँ माइनस वाला थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा और प्लस वाला आसान होगा। देखो इसको 700 + 20%, तो ये हो जाएगा 720%। इधर 800 माइनस इसको हम 80% बोलते हैं, तो ये हो जाएगा 720%। तो आप कैसे भी सॉल्व करो, प्लस लेके बनाइए या माइनस लेके बनाइए, तो कभी आपको ये फ़ायदा है, कभी माइनस वाला आसान होगा, कभी प्लस वाला। तो यह आप खुद चुनेंगे कि हमको प्लस से करना है कि माइनस से करना है। इन सब का पर्पज़ केवल यही है कि आप क्या करो, फ्रैक्शन से परसेंटेज पे और परसेंटेज से फ्रैक्शन पे तुरंत आइए। 1 सेकेंड का भी आप उसमें अगर मतलब गैप कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा स्लो हैं, ये कहने का मतलब है। मतलब बहुत तेज़ी से आपका होना चाहिए कन्वर्जन, ठीक है। वैसे प्यारे बच्चों, अब कुछ परसेंटेज को हमको फ्रैक्शन में जाना है, जैसे 4 4 4 4 सही 11, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं ना, 400
प्लस, ठीक है, और इसको 44 सही 4/11%, ठीक है ना। इससे होता है क्या 9%, सॉरी 1/9%, इसमें 9 चौक 36, नहीं है। इसको इसलिए बताया रहा ताकि आप एग्जाम में इसको जल्दी से कन्वर्जन कर सके, तुरंत परसेंटेज से फ्रैक्शन पे अगर जाना हो तो तुरंत जाइए, ठीक है, मतलब तुरंत कन्वर्जन होना चाहिए, ठीक। तो आइए देखते हैं। फिर बच्चों हम इतना फ्रैक्शन के बारे में देख रहे हैं तो फ्रैक्शन का थोड़ा सा यूज देखते हैं। फ्रैक्शन का यूज ये है, जैसे अगर बोल दिया जाए 20% तो आप क्या लिखेंगे 5, ये ना 20% बोला जाए तो 1/5, मतलब आपसे आपको क्वेश्चंस में बोलेंगे किसी संख्या का 20% इंक्रीज किया जाता है या फिर डिक्रीज किया जाता है, किसी संख्या का 20% घटाया जाता है या फिर बढ़ाया जाता है। तो किसी संख्या जो बोल रहा है ना उसको आप किसी और ना मानकर इसको मान लो मूल संख्या। तो प्यारे बच्चों ये होता है ओरिजिनल्स नंबर, ठीक, या डाटा, और ये होता है बदलने वाला चेंजिंग डाटा, मतलब ये डाटा बदलता है और ये डाटा ओरिजिनल है। तो कह रहा है किसी संख्या का 20% इंक्रीज किया जाता है, तो आप और कोई संख्या ना मान लो, इसी को मान लो कि वह संख्या क्या है 5। तो 5 का 20% अगर निकालोगे तो 1 आएगा। अब वो बढ़ाने को बोल रहा है तो बढ़ा दीजिए, घटाने को बोल रहा है तो घटा दीजिए। जैसे इंक्रीज कहेगा, इंक्रीज बोलता तो आप 5 से क्या कर देंगे 6। अरे किसी संख्या का 20% इंक्रीज है तो वो संख्या मान लिए 5 और 20% इंक्रीज करेगा तो वो क्या होगा 1, ठीक। 20% का 5 का 20% क्या होगा 1 होगा, तो बढ़ाएगा तो 5 से क्या हो गया 6। अगर यही डाटा है डिक्रीज किया मतलब घटा दिया सॉरी, अगर घटाने को बोलेगा तो किसी संख्या को 20% घटाया जाता है तो वो संख्या आप 5 मान लो। अब 20% घटाएगा मतलब 1 घटाएगा, मतलब ये जोड़ेगा या घटाएगा तो यही घटाएगा, ये 4 कर लेंगे, ठीक है। एक और देखते हैं 60% को आप लिख सकते हैं 3/5। तो प्यारे बच्चों आपसे बोला जाएगा कि किसी संख्या का 60% बढ़ाया जाता है या फिर घटाया जाता है, तो हम इंक्रीज के लिए क्या करेंगे कि वह संख्या 5 मान लेंगे। वह संख्या क्या है 5, तो 5 का 60% निकालोगे ना तो कहीं ना कहीं 3 निकल के आएगा, और इंक्रीज बोल रहा है तो जोड़ के 8 कर दीजिए, और डिक्रीज बोला है तो रियल संख्या क्या है 5, डिक्रीज बोल रहा है तो इतना घटा दीजिए 2 हो जाएगा, ठीक है। कुछ और देखते हैं 16 से 2/3% को हम लिखते हैं 1/6। वह किसी संख्या का 16 से 2/3% इंक्रीज किया जाता है। तो प्यारे बच्चों इंक्रीज में हम ये डाटा मान लेंगे 6 और इंक्रीज करेगा तो 7, या फिर कहेगा डिक्रीज, किसी संख्या का 16 से 2/3% डिक्रीज किया जाता है तो ये आप मान लो 6 और ये हो जाएगा 5। तो आई होप फ्रैक्शन का जो कंसेप्ट है फॉर परसेंटेज के लिए तो आप समझ रहे होंगे, ठीक।
तो आइए हम शुरुआत करते हैं, क्वेश्चंस की देखते हैं, प्रैक्टिस करते हैं क्या है। क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, संख्या बेस्ड क्वेश्चन होगा। दो संख्या तीसरी संख्या से 40% तथा 70% कम है। तो पहली संख्या दूसरी संख्या से कितना अधिक होगा। देखिए, दो संख्या तीसरी संख्या से 40% और 60% कम है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या से कितना परसेंट अधिक होगा, सॉरी कितना प्रतिशत अधिक होगा। ठीक, तो देखिए प्यारे बच्चों, हम इसको दोनों तरीके से कर सकते हैं, बट इसको हमें जब भी परसेंटेज हमारा एकदम सिंपल होगा, जैसे यहाँ दिया है ना कि 40% और 40% और 70% सिंपल है, मतलब ये फ्रैक्शन वगैरह में नहीं आएगा। तो आप ऐसे में देखो किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहा है, तीसरी संख्या, तो तीसरी संख्या को 100 मान लो। ठीक, तो तीसरी संख्या का ये क्या है, 40% कम है तो 60 हो जाएगा, और तीसरी संख्या का ये कितना है, 70% कम है तो 30 हो जाएगा। ठीक, अब प्यारे बच्चों कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी से कितना परसेंट अधिक है, तो बताइए कितना अधिक दिख रहा है, 30। ठीक है, और किससे कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी से कितना परसेंट अधिक है, तो कितना अधिक है, 30, और किससे, दूसरी से, तो दूसरी नीचे आएगा, कट करेंगे तो 1 होगा, और 1 को 100% मानते हैं, मतलब पहली संख्या दूसरी से 100% अधिक है। सपोज करो यही आपसे ऐसे पूछ ले कि दूसरी संख्या पहली से कितना परसेंट कम है, जैसे इसी में दूसरी संख्या पहली से कितना परसेंट कम है, कितना प्रतिशत कम है। सपोज करो यही सवाल है, इसमें पूछ ले आके। ठीक, तो आप देखेंगे कितना कम है, 30 कम है। अब बोल रहा है किससे, तो पहली से, तो जिससे कहेगा मतलब जिसके रिस्पेक्ट में बात करेगा उसको नीचे करिएगा। कितना कम है, 30, किससे, 60 से गुणे 100। तो आप सीधे सीधे दिख रहे हैं 1/2। 1/2 को हम क्या लिख सकते हैं, 50%। मेरे प्यारे बच्चों और देखते हैं। देखिए, दो संख्या तीसरी संख्या से 20% व 25% कम है। तो पहली संख्या
पहली संख्या दूसरी से कितना प्रतिशत अधिक है, अधिक है। प्यारे बच्चों, इसमें हम कई सवाल आपको समझाने का प्रयास करेंगे। देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि दो संख्या तीसरी संख्या से 20% और 25% कम है, तो एकदम सिंपल परसेंटेज दे रखा है, तो 1, 2 एंड 3। आप तीसरी संख्या को क्या मान लें, 100, ठीक। और ये कह रहा है कि पहली संख्या जो है ना, पहली संख्या वो तीसरी से 20% कम है, 20% कम है, तो कितना होगा, 80। और दूसरी संख्या तीसरी से 25% कम है, तो कितना होगा, 75, ठीक। तो आप क्या करना है, तो अब बोल रखा है कि पहली संख्या दूसरी से कितना परसेंट अधिक है, तो आप यहाँ पे देखिए अधिक कितना दिख रहा है, 5। किससे, दूसरी से, पहली दूसरी से, जिससे कहेगा उसको नीचे। अब इसको काट दीजिए। अब 1/15 को आपको हम बता चुके हैं, 1/15 क्या होता है, 6 सही 2/3%। ठीक है प्यारे बच्चों, इसी सवाल में आपसे कई तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे आपसे पूछ ले कि दूसरी संख्या पहली से कितना परसेंट कम है। जैसे इसी में हम दूसरी संख्या पहली से कितना प्रतिशत कम है, ठीक है। ऐसे भी तो पूछ सकता है कि दूसरी संख्या पहली से कितना परसेंट कम है, तो कम कितना दिख रहा है, 5। किससे, जिसके रिस्पेक्ट में बोलेगा उसको नीचे करेंगे, काटेंगे तो कितना होगा, 1/16, ठीक। 1/16 को आपको बता देंगे 6 सही 1/4%। या फिर ऐसे भी बोल सकता है, देखिए प्यारे बच्चों, ये एक ही में हम आपको और कंसेप्ट देना चाहते हैं कि एक्चुअली में पूछा क्या है। जो पूछेगा वही बताएंगे। जैसे पहली संख्या दूसरी का कितना परसेंटेज है। अब देखिए इस सवाल में थोड़ा सा फर्क हो गया, पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंट है, तो आप देखेंगे कि ये पहली संख्या दूसरी का कितना परसेंट है, मतलब दूसरी से कितना परसेंट है, तो 80 और नीचे 75। जिसके रिस्पेक्ट में बोल रहा है उसको नीचे रखेंगे, गुणे 100। तो आप इसको देखेंगे, हम आपको अभी फ्रैक्शन से परसेंटेज में जाने के लिए बताए थे, तो उसका एप्लीकेशन करते हैं। देखो अगर हम 5 से काटते हैं तो ऊपर आ जाएगा 16, नीचे आ जाएगा 15, ठीक है। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, 1 + 1/, ठीक। और 1 को हम लिख सकते हैं 100%, और इसको लिख सकते हैं 6 सही 2/3%। इसको मिलाएंगे तो 106 सही 2/3%, ठीक है। या फिर बच्चों एक तरीका इसका और करने का था, जैसे अगर आपको इस तरह से नहीं करना है तो आप देखिए पहली संख्या दूसरी संख्या और तीसरी संख्या, तो 20%, मतलब पहली संख्या तीसरी से 20% कम है, तो हम 1/5 लिखेंगे। अगर तीसरी संख्या को हम 5 माने तो इसको 1 कम मानेंगे तो क्या मानेंगे, 4, ठीक। और 25% दिया। और दूसरी संख्या के बारे में बोल रहा है कि दूसरी संख्या तीसरी से 25% कम है, तो 25% को हम 1/4 लिखते हैं,
ठीक है ना। तो इसको 4 लेंगे, इसको 3 लेंगे। अब देखिए एक ही सवाल में एक ही डाटा का 2-2 वैल्यू थोड़ी होती है। तो यहाँ पे इक्वेट करना है तो 4 का, यहाँ पे इक्वेट करना है तो 5 का। ये हो जाएगा 16, हो जाएगा 15 और ये हो जाएगा 20। तो प्यारे बच्चों हमसे कह रहा है कि बताइए पहली संख्या जो है, पहली संख्या दूसरी से कितना % अधिक है। तो कितना अधिक है? 1। किससे? 15 से। तो 1/15 सीधा सीधा दिख रहा है। तो डाटा के हिसाब से ही आप सवाल को टैकल करेंगे कि हमको यहाँ से करना है कि इधर से करना है। जैसे अगर ये परसेंटेज कुछ अजीब दे दे जिसको हम डायरेक्ट 100 में से घटा नहीं पा रहे हैं या जोड़ नहीं पा रहे हैं, तो आप इसको इस तरीके से कर लीजिएगा। अगर सिंपल परसेंटेज दे रखा है तो सब बेहद आसान है, ये तरीका सबसे इजी है। ठीक है प्यारे बच्चों, एक और देख लेते हैं। पहली दूसरी संख्या तीसरी संख्या से 30% व 40% अधिक है। तो पहली संख्या दूसरी संख्या से कितना प्रतिशत कम है? कितना प्रतिशत कम है? प्यारे बच्चों परसेंटेज को देखते हुए आप क्या करेंगे? मेथड लेंगे। तो परसेंटेज बहुत सिंपल है, पहली संख्या दूसरी संख्या और तीसरी संख्या। ठीक, तीसरी संख्या को 100 मान लीजिए, 100 यूनिट। तो इसका अगर हम 30% बढ़ाओगे, 30 वहाँ बोल रहा है अधिक है, तो 30% बढ़ाओगे तो 130 लिखोगे, 40% बढ़ाओगे तो 140 लिखोगे। अब कह रहा है प्यारे बच्चों कि पहली संख्या दूसरी से कितना % कम है। तो कम क्या दिख रहा है? 10। किससे? 140 से। 0 से 0 गया, 1/14 क्या दिखेगा? 7 सही 1/7%। यही सब उल्टा पूछ ले तो कि दूसरी संख्या पहली से कितना % अधिक है। दूसरी संख्या पहली से कितना % अधिक है। तो अधिक अभी भी कितना है? अधिक क्या है? 10। लेकिन किससे? तो पहली से। तो नीचे इस बार कितना आएगा? ठीक, 0 से 0 कटेगा, 1/13। ठीक है ना। तो इतना % क्या है? अधिक है। ठीक, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। हम आज बस इतना करते हैं, अगली क्लास जल्द ही लाएंगे।